हाय दोस्तों, जय आदिवासी, जय जोहार दोस्तों। तो दोस्तों एक प्यार सिंह खरतेन वीडियो शूट हेल से जो वीडियो देखजु दोस्तों लास्ट तक बढ़िया रहीजु नया वीडियो से दोस्तों। एक आपण दोस्तों से तेरे पास मांगला से आपण तेनी जाई से कैसे दोस्तों तो मुझे जे तीना वीडियो मनोरंजन करावी तो लास्ट तक वीडियो में बढ़िया रहीजु। मी से हसीराम चौहान गायक भी से दोस्तों, तो वीडियो में लास्ट तक बने रहीजु और कमेंट भी करजु दोस्तों और लाइक शेयर और कमेंट करे। जय आदिवासी, जय जोहार दोस्तों। चालू वीडियो देख जे लास्ट तक बनिया रहना। अरे घणीवार लागी क्या अच्छा पर टईड़ा पछ पड़तलो जा टईड़ा पछ पड़तलो मेहावणन देखलो हां ये करे आने में बहुत देर लगी। सही सलामत आए के आओ एकदम झड़वाई तो झड़वाई चाहिए घणा खाड़ा खिज रहला चल आई गरा या हमर ब्लॉगर गोटी असो चारा में ढकली रही करे बाबू सब देख रहे थे ना कर आज तो वन वीडियो वायरल कर दी हां या उसे डाकी बनाई ये पड़ावा या बना तो बड़ा मोबाइल डाकी डाकी बनाई दोस्तों देख लो कि ना कैसे बांधला छरे है बांधला से तो नहीं निकलेगा तो छोड़ो बात देर देखते बाजू में नाना हाँ दोस्तों वीडियो कैसा काय लगे तुम जे बेहतरीन मजा आई दोस्तों। वीडियो लास्ट तक तो देखा से तुम जब तक अपनों नेक्स्ट वीडियो में। हाँ दोस्तों सभी को राम राम और जय आदिवासी।